हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं इंग्लिश में साउंड ऑफ आई। साउंड ऑफ वोवल आई का हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं। तो आइए इसके बारे में हम पढ़ते हैं आगे। रीड अलाउड, जोर से पढ़ेंगे आप मेरे साथ। जब मैं पढ़ूंगी तो कुछ देर रुकूंगी, उसके बीच में आप लोग भी बोलेंगे। N I B, nib, nib means nib. K I T E, kite, kite means patang. B I R D, bird means pakshi. F I S H, fish. दोबारा से हम रीड करेंगे। N I B nib, K I T E kite, kite means patang, P I R D bird, bird means pakshi, F I S H fish, fish means machli. Read and learn, पढ़िए और इन्हें याद करिए। F I N, fin, जो मछली के पंख होते हैं उनमें कांटे होते हैं उन्हें बोलते हैं fin. P I N pin, कील. S I N sin, पाप. T I N tin, कनस्तर. B I G big, बड़ा. F I G fig, अंजीर. D I G dig means खोदना. W I G wig means नकली बाल. H I D E hide, छुपना. R I D E ride, सवारी करना. S I D E side, एक तरफ से. T I D E tied, गांठ बांधना. B I T E bite, काटना, एक टुकड़ा लेना. D I N E dine, भोजन करना. F I N E fine, ठीक ठाक. R I P E ripe, पका हुआ फल. देखिए इधर हम आप लोगों के लिए लेके आए छोटी सी पोयम. नाउ लेट्स रीड द बिग हिल. दिस इज अ हिल, ग्रीन एंड बिग. दिस इज अ हिल, ग्रीन एंड बिग. द किड गोज टू द हिल. द किड गोज टू द हिल to catch a pig, to catch a pig. Again repeat कर देते हैं poem को. The big hill, this is a hill, green and big. The kid goes to the hill to catch a pig. Okay, bye students.